अगर आप भी खांसी से ज़्यादा परेशान हैं और अगर आपको सूखी खांसी है और आपके गले में इन्फेक्शन है या फिर आपकी नाक बहती है या फिर आपकी आंखों से पानी निकलता है और तो फिर आप एक बार कोडिस्टार डीएक्स सिरप का इस्तेमाल ज़रूर करें। आपको इसका इस्तेमाल दिन में 3 बार करना है, गुनगुने पानी के साथ 10-10 ml। आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आपके गले का इन्फेक्शन भी दूर हो जाएगा और आपकी खराशें भी बिल्कुल ठीक हो जाएंगी।